ये फोर्ड का इको स्पोर्ट्स है, टाइटेनियम डीजल वर्जन का टॉप मॉडल। अच्छा, स्टीयरिंग कंट्रोलर, एयर बैग, ऑटो क्लाइमेट एसी, ऑप्शनल मॉडल विथ एयर। अच्छा पुश स्टार्ट यहाँ पे हाँ पुश करना होगा 500 कार। दिस प्राइस 2.99। 2.99। Calling all the things we thought were not okay. Feeling a little lost, but feeling happy anyway. I guess we're feeling the love tonight. The rain is pouring with the sun heating up around us. The electricity is getting low. हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे। तो अगर आप गाड़ी के शौकीन हो और कार लेना चाहते हो तो इससे बेहतर कार आप नहीं ले पाओगे। यहाँ पे है फोर्ड इको स्पोर्ट है, यहाँ पे i20 है ग्रैंड का, यहाँ पे है i10 ग्रैंड क्लासिक जिसे कहा जाता है ना, वो क्लासिक गाड़ी यहाँ पे है, वो जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। गाड़ी कभी भी हम लेते हैं तो एक बार में हमारे आंखों पे पड़ जाता है क्लासिक ये सब जो गाड़ी होती है। यहाँ पे जो आप देख रहे हो ग्रैंड i10 है। आगे आते हैं तो यहाँ पे मिलता है आपको ग्रैंड 20 जो i20 i10 था, और ये है इको स्पोर्ट, आप देख सकते हो। और भी यहाँ पे स्विफ्ट भी है गाड़ी, ये स्विफ्ट है यहाँ पे। वहाँ पे निसान का भी है, तो सारा चीज़ डिटेल में मैं बात करूँगा आपसे इस वीडियो में। तो यार काफ़ी क्लासिक है, अगर आप पसंद करते हो क्लासिक गाड़ी तो इससे बेटर जगह आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। मस्त दोस्तों, ये है निसान का माइक्रा XD है मॉडल है। तो अगर आप निसान के भी शौकीन हो, निसान की कार के, तो ये भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो चलिए डिटेल में अब हम बात करते हैं गाड़ी के बारे में। ये फोर्ड का इको स्पोर्ट्स है, टाइटेनियम डीजल वर्जन का टॉप मॉडल। 1.5 इंजन है, 1500 सीसी का, एकदम टॉप मॉडल गाड़ी है। फर्स्ट ओनर, अपडेट है पूरा। इसके अंदर थोड़ा देखते हैं। इसके अंदर देख सकते हो गाइस, तो इसके अंदर एयर बैग है, अनव्हील्ड म्यूजिक सिस्टम, स्टीयरिंग कंट्रोल, ऑटो क्लाइमेट एसी, ओनली रन 32,000। यहाँ पे आप देख सकते हो किलोमीटर 31,494 समथिंग चला हुआ है। स्पीडोमीटर काफ़ी अच्छा है। स्टीयरिंग कंट्रोलर, एयर बैग, ऑटो क्लाइमेट एसी, अनव्हील्ड म्यूजिक सिस्टम। हाँ, जैसे हम हाथ जहाँ देंगे ना उसका डिटेल आप बताइए। अच्छा, इसका डिटेल आप। अनव्हील्ड म्यूजिक सिस्टम विथ स्टीयरिंग कंट्रोलर, कंपनी फिटेड, एसी, ऑटो क्लाइमेट एसी, ऑटो सिस्टम एसी। यहाँ पे आप स्टीयरिंग कंट्रोलर, म्यूजिक सिस्टम, स्टीयरिंग कंट्रोलर विथ एयर बैग स्टीयरिंग। ये एयर बैग ना, यहाँ पे एयर बैग मिलता है। पैसेंजर एयर बैग, एक एयर बैग यहाँ मिलता है आपको, और 2 एयर बैग है ना इसमें। 2 एयर बैग, 2 एयर बैग है इसमें। और सीट आप देख सकते हो दोस्तों कैसा है, कंफर्टेबल लेदर सीट कवर, लेदर सीट कवर है। पीछे इको स्पोर्ट, और ऊपर का डैशबोर्ड भी आपको मैंने दिखा दिया कैसा है, काफ़ी बेहतरीन है। मिडिल पोजीशन, आप डिटेल बताते जाइए। मिडिल पोजीशन, ये ऑटो स्विच, पावर विंडो, पावर विंडो है। ये लॉक, हैंडल लॉक। स्पीकर मिलता है, और पीछे से आप देख सकते हो कैसा है। इससे अच्छा क्लासिक गाड़ी नहीं मिलने वाला आपको। इको स्पोर्ट एक क्लासिक गाड़ी में आता है। तो अब आते हैं अगले गाड़ी में बात करते हैं। ये बैक, हाँ बैक, सेंसर लॉक, सेंसर लॉक। अच्छा ये सेंसर लॉक है। ये सेंसर लॉक, स्टेपनी, डिक्की, ये सेंसर है आपका ना? हाँ सेंसर। पीछे से आप लोग देख सकते हो गाइस। This car is Ford company
इको स्पोर्ट्स टाइटेनिया डीजल वर्जन टॉप मॉडल फुल अपडेट विथ एयरबैग अनवेल्ड म्यूजिक सिस्टम तो प्राइस आप बता दीजिए, बहुत डिटेल जाननी है। प्राइस 599 599। कब का मॉडल ये? 2015 2015। काफ़ी चकाचक है, भीतर से लग रहा है। अच्छा फर्स्ट ओनर कार है, First बहुत owner। अच्छी गाड़ी है। तो आप इसका प्राइस आपने जान लिया, कितना चला होगा हमने देखा ना इसमें? ओनली 31 हाँ, प्लस वैसे ही करीब चला था। 32,000 आप लोग देख पा रहे हो, आपने देखे होगा कितना किलोमीटर आपको मिला होगा। तो 5.99 इसका प्राइस है। थैंक यू। अब ये गाड़ी में आते हैं, जैसे i20 यस i20 स्पोर्ट्स। इसको पीछे से स्टार्ट करते हैं। हाँ, ये i20 स्पोर्ट्स ऑप्शनल मॉडल हाँ, विथ एयरबैग पुश स्टार्ट अनवील्ड म्यूजिक सिस्टम अलॉय व्हील ऑल फीचर्स और फीचर इसको आप खोल सकते हैं। सेंसर दिस सिस्टम इज सेंसर लॉक सेंसर लॉक है यहाँ पे, आप देख सकते हो गाइस। ये डिक्की है यहाँ पे, ये स्टेपनी स्टेपनी हेयर आ, यहाँ पे स्टेपनी भी है। टूल किट हैंडल i20 है। i20 एलिट खुलने से ही यहाँ पे लाइट देखो आपको। एलिट i20 न्यू i20 सेंसर है, आप देख रहे हो। अब इसके आगे हम चलते हैं। इसको पहले आगे से आ जाते हैं आगे। अब कुछ इसके डिटेल बता दीजिए। ये एलिट i20 है अपडेट मॉडल, अभी मैन्युफैक्चर हो रहा है हुंडई से। ऑप्शनल मॉडल है स्पोर्ट्स का, इसमें ऑल फीचर्स है पुश स्टार्ट अलॉय व्हील पावर विंडो पावर स्टीयरिंग ऑटो क्लाइमेट एसी ऑल फीचर्स एवरीथिंग। अब इसके हम अंदर थोड़े जाते हैं। अब इसके अंदर जा सकते हैं। यस अब अंदर एक बार जाकर दिखा देंगे। मैं देख लेता हूँ कि तो हम इसके अंदर है। चाबी ये पुश स्टार्ट हाँ, ओनली पुश स्टार्ट की पुश स्टार्ट दिस साइड ओके पुश क्लच यहाँ पे यस नीचे आप देख फ्रंट साइड साइड में आप उसे अपना पुश कीजिए साइड यहाँ पे ना ये साइड वाला। हाँ वो नहीं ये एक्सीलेटर यस गाड़ी स्टार्ट हो गई ये देखिए स्टार्ट हो गाड़ी गया। स्टार्ट हो गई। यहाँ पे देख रहे हो ना, चाबी नहीं लगाना है आपको। पुश स्टार्ट है पुश स्टार्ट में चाबी का रिक्वायर्ड नहीं, पुश स्टार्ट ही ओके चाबी ओके। अनवील्ड म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे आप देख सकते हो 7,000 75,000 पे चला है क्या? या 75,000 75,000 समथिंग चला हुआ है ये गाड़ी। और यहाँ पे आ जाते हैं तो आप कुछ अनवील्ड म्यूजिक सिस्टम कंपनी फिटेड हुंडई स्टीयरिंग कंट्रोलर म्यूजिक सिस्टम विथ एयरबैग यहाँ पे एयर बैग भी मिलता है। ड्राइवर एयरबैग हाँ, और यहाँ पे जो क्या क्या है स्टीयरिंग में आप देख पा रहे हो, एयर बैग है, कॉलिंग ऑटो क्लाइमेट एसी फंक्शन और ऑक्स लगा हुआ है। 12 वोल्ट का चार्जर मिलता है आपको। यहाँ पे आपको 5 वोल्ट है। इसकी डैशबोर्ड देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी अच्छा है डैशबोर्ड इसका। हुंडई कंपनी लेदर सीट लेदर सीट है यहाँ पे, कॉस्टली कुछ जगह है बोतल के लिए, हैंड ब्रेक और बाकी सब आप देख पा रहे हो क्या क्या चीज़। मैनुअल गियर्स। तो यहाँ पे एक चीज़ मुझे लग रहा है शायद ये सेंसर सेंसर है। हाँ, वही लग सेंसर रहा है। कांच में जो सेंसर कैमरा सेंसर कैमरा यहाँ पे लाइट्स के लिए। और पीछे आप देख रहे हो गेट के पास ये 4 पावर विंडो हाँ, फ्रंट हाँ, रेयर ये पावर मिरर ऑटोमेटिक पुश ओके ओके पुश या ओके। ओके, तो हम इसके बाहर आते हैं। इसके प्राइस के बारे में आपको बता दीजिए, कब का मॉडल है, क्या प्राइस है? 2014 हाँ, नवंबर प्राइस 4.65 4.65 65
अब आ जाते नेक्स्ट, ये है Hyundai का i10 ग्रैंड i10 स्पोर्ट्स ऑप्शनल, ग्रैंड i10 स्पोर्ट्स ऑप्शनल विथ एयर बैग, ओनली रन 10,000 प्लस, वेरी एक्सीलेंट कंडीशन। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, बंद कर दे इसको। स्टीयरिंग में आप देख पा रहे हो, यहाँ पे स्टीयरिंग कंट्रोलर विथ एयर बैग, एयर बैग है यहाँ पे, और कुछ भी जैसे बताते जाइए। बैठ जाइए। सब बोलिए, आपके पास माइक है। हाँ, ये किलोमीटर हाँ 13,918, स्टीयरिंग कंट्रोलर, एयर बैग, अनव्हील्ड म्यूजिक सिस्टम, ऑटो क्लाइमेट एसी, ऑल फीचर्स अवेलेबल, पैसेंजर एयर बैग, लेदर सीट कवर, फुल्ली न्यू कंडीशन कार। काफ़ी बेहतरीन है सर ने जैसा बताया सारा चीज़। और यहाँ पे जैसे सेम i20 में आप लोगों ने देखा, सेम वही है। सेम पावर विंडो, पावर विंडोज, पावर लुकिंग ग्लास, सेंसर लॉक, ओके, ओपन, स्टेपनी अनयूज्ड, नॉट यूज्ड, अनयूज्ड, न्यू, एकदम न्यू, new condition में। न्यू कंडीशन। ओके, बोलने का गाड़ी क्लासिक है, एकदम न्यू कार, एक्सीलेंट कंडीशन, नो स्क्रैचेस, नो डेंट, फ्रेश कंडीशन। ओके। क्या है इसका मॉडल और प्राइस बता रहे इसका? ग्रैंड i10 स्पोर्ट्स 2018, प्राइस 4.65। 2018 ओ पिछले साल का ही। हमारा भी ये स्विफ्ट है, जो लोग भी आपको काफ़ी ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है, इसके बारे में फीचर्स बताने लायक तो है नहीं, आप इसके बारे में ये बता दो। 2008, 2008, प्राइस 165, पेट्रोल वर्जन, माइक्रा, 65,000। यस। ओके, गुड, निसान माइक्रा टॉप मॉडल XB डीजल, डीजल वर्जन निसान माइक्रा टॉप मॉडल, गुड कंडीशन, ऑल पेपर अपडेट, 2012, प्राइस ओनली 2.45। 2.45। फीचर्स आप बता दीजिए क्या? AC, पावर स्टीयरिंग, पावर विंडो, पुश स्टार्ट, म्यूजिक सिस्टम कंट्रोलर, ऑटो क्लाइमेट AC, ऑल फीचर्स अवेलेबल। प्राइस 2.45। 45। यस। 2012 स्विफ्ट ZDI एकदम टॉप मॉडल, डीजल वर्जन, 2012, टैक्स पेड, इंश्योरेंस पेड, ऑल पेपर अपडेट, फुल एक्सीलेंट कंडीशन कार, दिस प्राइस 2.99। 2.99। ऑल फीचर्स, एयर बैग, ऑटो क्लाइमेट AC, म्यूजिक सिस्टम कंट्रोलर, अनव्हील्ड, अलॉय व्हील, बैक वाइपर, द ऑल फीचर्स। यहाँ पे एक और कार है, दिख पा रहे हैं, ये भी स्विफ्ट का ही है, स्विफ्ट डिज़ायर ओल्ड 2008, 2008, ओनली प्राइस 1.65। 1.65। योन 2015, यहाँ पे यून भी है, देख पा रहे हैं, योन 2015, यून 2050। ओके, 2015, एक्सीलेंट कंडीशन, गुड कंडीशन, फर्स्ट ओनर, प्राइस 2.15। 2.15। काफ़ी चीपेस्ट यार, जितना वीडियो दिखाया मैं उसमें से मुझे लग रहा है काफ़ी चीपेस्ट गाड़ी ये कि मुझे मिल रहा है। तो यार नीचे डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और नंबर दोनों ही है, आप एक बार सर से विज़िट करो ज़रूर।
सर यहाँ पे अगर ले रहे हैं हम और कोई लेना चाह रहे हैं तो क्या प्रोसेस है, कैसे कोई ले सकता है? अगर कोई इस स्टेट से दूसरे स्टेट में भी लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकता Process है। है। ऑल इंडिया का कोई भी, ऑल इंडिया से आके कहीं से भी लोग गाड़ी ले जाता है। यहाँ से बहुत सारा गाड़ी मैं सेल कर चुका हूँ आउट ऑफ कोलकाता। तो आप बाहर के लिए एनओसी प्रोवाइड कर देता हूँ हम लोग। लोकल वेस्ट बंगाल में कहीं भी होगा तो नाम ट्रांसफ़र अवेलेबल है। नाम ट्रांसफ़र कहीं का भी, कोई भी सिटी का हो, नाम ट्रांसफ़र अवेलेबल है। आप फर्स्ट टाइम में गाड़ी देखिए, गाड़ी पसंद कीजिए, बुकिंग कीजिए या फिर पेमेंट क्लियर कीजिए, गाड़ी आप हैंड ओवर ले सकते हैं। गाड़ी आपका- सब आप कहाँ से लाते हैं गाड़ी? गाड़ी सब एक्सचेंज की होती है। फर्स्ट ओनर गाड़ी होती है, एक्सचेंज की गाड़ी होती है। शोरूम से जो नई गाड़ी कस्टमर लेता है एक्सचेंज करके, वही सब गाड़ियाँ होती है। कुछ गाड़ियाँ डायरेक्ट पार्टी से भी हम लोग लेते हैं, तो ऑल पेपर सब अपडेट रहता है। हाँ, कोई किसी ढंग का कोई परेशानी नहीं। हाँ, तो हम लोग का 15 ईयर्स से शोरूम है कोलकाता कार बाजार। आप परचेज कर सकते हैं, स्मार्ट बाइंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। दैट्स गुड। सो गाइस, कैसा लगा ये वीडियो मेरे को आप कमेंट करके बता सकते हो। अगर कोई नई वीडियो आप चाहते हो तो उसका भी मैं वीडियो आप कमेंट करो, मैं बताऊंगा। और इसका एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लो। सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, कि मैं आगे भी इसी तरह का वीडियो लाता रहूँगा। और इजाज़त सर से मांग क्यों कहना चाहता हूँ कि आपने इतने सारी गाड़ी दिखाए। और कुछ लोगों को मैं आई होप कि वीडियो आपको पसंद, जो लोगों को पसंद आए, व्यूअर्स आपसे मिलेंगे, फ़ोन करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो थैंक यू सर, मैं उनका वेट करूँगा। वेलकम। सर। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।